हेलो एवरीवन, आज मैं आपको एक ऐसी रेसिपी बताने वाली हूँ जिसको खाने से आपको सर्दियों में न खांसी जुकाम की बिल्कुल भी शिकायत नहीं होगी और आपको कभी भी हड्डियों का दर्द नहीं होगा अगर आप सर्दियों में ये रेसिपी बना करके खाएंगे। तो इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने लिए हैं 5 अंडे। तो ये मैं 2 लोगों के लिए बना रही हूँ। अगर आप ज़्यादा इसको मात्रा में बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा अंडे ले सकते हैं। तो एक बर्तन में हम अब ये अंडे को तोड़ देंगे। तो इस तरह से इस पर हम कुछ भारी चीज़ मारेंगे और इस तरह से इस पर क्रैक आ जाता है और ऐसे हम इसको तोड़ लेते हैं। बहुत ही आसानी से ये इस तरह से टूट जाते हैं। तो ये मैंने सारे अंडे तोड़ लिए हैं और अब हम इसको विस्कर की हेल्प से इसे एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे। तो इस तरह से आप इसको 5 मिनट इसी तरह से चलाते रहे और इसे ऐसे ही फेंटते रहे। तो 5 मिनट चलाने के बाद ये बिल्कुल दूध जैसा बन जाता है। जब ये बिल्कुल दूध जैसा बन जाए तब हम इसमें और बाकी की चीज़ें डाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल दूध जैसा हो गया है। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। ये मैंने इसमें आधी चम्मच नमक डाला है और 1 चम्मच मैंने इसमें धनिया का पाउडर डाला है। ये मैंने इसमें बारीक कटा हुआ प्याज, 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई ये डाल दी है और थोड़ा सा मैंने हरा धनिया बारीक काट करके इसमें डाल दिया है और इन्हें भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसको अच्छे से आप बिल्कुल मिक्स कर ले, एकदम 5 मिनट इसे ऐसे ही फेंटते रहे। ये हमारी हेल्थ के लिए इतना फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स। सर्दियों में आप इस रेसिपी को बना करके खाएंगे तो आपको हड्डियों में कहीं भी दर्द नहीं होगा। आपको सर्दी खांसी जुकाम की पूरी सर्दी को भी कोई भी खांसी जुकाम की ज़रा भी शिकायत नहीं होगी। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है, आप इसे सर्दियों में ज़रूर बना करके खाएं। तो देखिए ये मैंने मिक्सचर तैयार कर लिया है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑन करके इस पर तवा रख दिया है और इस पर थोड़ा सा बटर लगा दिया है। तो फ्रेंड्स आप इसको तेल या रिफाइंड वगैरह में न बनाएं, इसे आप देसी घी में बनाएं या फिर बटर में बनाएं। तो ये मैं अमूल के बटर में इसको बना रही हूँ। तवे पर मैंने अच्छे से लगा लिया है जिससे कि ये जो हम मिक्सचर इस पर डालेंगे ये चिपकेगा नहीं। तो 1 बड़ा चमचा भर के मैंने इसमें डाल दिया है और इसे तवे पर अच्छे से हम फैला लेंगे। तो सारे तवे पर आप पतला पतला करके ऐसे इसको फैला लीजिएगा। बहुत ही आराम से ये फैल जाता है। इसको बनाने में हमें ज़रा सी भी परेशानी नहीं होती। बहुत ही जल्दी इसको कोई भी बना सकता है, इसे बच्चे तक भी बना सकते हैं। तो ये सारे तवे पर मैंने अच्छे से फैला लिया है और इसकी किनारे पर हम थोड़ा सा इस तरह से बटर लगाएंगे जिससे ये किनारे से बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और थोड़ी देर के बाद फ्रेंड्स हम इसको इस तरह से धीरे से ऐसे साइड से हटा करके इसको पलट देंगे। ये हमारा बहुत ही टेस्टी आमलेट बन के तैयार हो जाता है। आप इसको अंडे का चीला भी कह सकते हैं, आमलेट भी कह सकते हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। बच्चों को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। अगर आप बच्चों को इस तरह से बना करके खिलाएंगे तो बच्चों को पूरी सर्दी खांसी जुकाम नहीं होगा, उन्हें कोई भी परेशानी नहीं होगी। और अगर आप बड़ों को खिलाएंगे, बड़े बुजुर्गों को, तो उनको कभी भी हड्डियों की दर्द की परेशानी नहीं होगी। जैसे कि बड़े बूढ़ों के घुटनों में दर्द हो जाता है, कमर में दर्द हो जाता है, तो आप वो जो है कैल्शियम की कमी से होता है, प्रोटीन की कमी से, तो आप सर्दियों में इस तरह से उन्हें ये ब्रेकफास्ट में ये बना करके खिलाएंगे तो उन्हें बिल्कुल भी ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोनों साइड से फ्रेंड्स हमने इसको अच्छे से सेक लिया है। दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा बटर लगा करके इसे अच्छे से सेक लीजिएगा। तो देखिए दोनों साइड से हमारा ये जो आमलेट है अच्छे से सिक गया है और अब मैंने इसको प्लेट में रख लिया है। आप इसको चाय के साथ खाएं या फिर सॉस के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसमें बहुत ज़्यादा विटामिन्स हैं। तो फ्रेंड्स सर्दियों में आप इसे बना कर खाएंगे तो आप बहुत सी बीमारियों से बचे रहेंगे।
तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मेरी इसी तरह की और भी आपको वीडियो मिलेंगी मेरे चैनल पर। अब मिलती हूँ अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।